हाय फ्रेंड तेज पटेल 2M यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ठीक है, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने साउंड क्वालिटी को कैसे ठीक करें। यानी आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं या कोई भी रिकॉर्डिंग करते हैं तो साउंड प्रॉब्लम हो जाता है, तो ठीक है, आप कैसे सॉल्व करें। ठीक है दोस्तों, और बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ठीक है, और शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, मैं बिना टाइम गवाए मैं आपको बताता हूं कि आप साउंड क्वालिटी कैसे वेरीफाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना है। ठीक है, जिसका नाम है ईगो। देखो, ईगो नाम है। ठीक है दोस्तों, हम यहाँ पर देख सकते हैं ईगो नाम है। ठीक है दोस्तों, हम आपको वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूँ कि आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे। ठीक है दोस्तों, पहले आपको टाइम बनाए रखना है, अब वीडियो को स्किप मत करना। ठीक है दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें दोस्तों। ठीक है, और शेयर जरूर करें फ्रेंड के पास। ठीक है दोस्तों, चलिए बिना टाइम गवाए मैं आपको बताएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पर ओपन कर दी है। चलिए मैं और भी क्वालिटी आपको दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आप देख सकते, आपको थोड़ा वेट करना है। ठीक है दोस्तों, और जो इसमें हम आपको दिखाने वाला है। ठीक है दोस्तों, आवाज़ कैसे निकलता है। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए यहाँ पर हम आपको सुना देते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए कैसा आवाज़ फेंकता है। यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और वीडियो के ठीक है दोस्तों, और वीडियो के ठीक है दोस्तों, और वीडियो के चलिए मुझे बोल कर बताएंगे आप। हेलो हेलो चेक हेलो चेक हेलो, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कैसा आवाज़ निकलता है। देखिए हेलो हेलो चेक, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कितना ईगो बनाकर आवाज़ फेंक रहा है दोस्तों। ठीक है, और ईगो बढ़ाना चाहते हैं तो चलिए हमें बढ़ाकर करते हैं। यहाँ पर थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है, करने के बाद सेटिंग में आना है। चलिए थ्री डॉट पर क्लिक कर सेटिंग में आना है। आने के बाद ईगो बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इनको ऑन है तो आपको ऑफ कर देना है, और इनका भी ऑन है तो ऑफ कर देना है। ठीक है दोस्तों, और ईगो वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। चलिए हम 90-70 तक बढ़ा कर हम दिखाते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए हम इनका अब देखिए ईगो कितना ज़्यादा हो गया होगा। ठीक है दोस्तों, हेलो जी हेलो जी हेलो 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 माइक्रोफोन को सब्सक्राइब एंड बेल देख सकते हैं इस तरह डबल आवाज़ आ रहा था। ठीक है दोस्तों, मैं सेटिंग आपको बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ठीक है, चलिए ईगो को आपको 10% पर ले जाना है। ठीक है, इनको हमको 1% पर ले जाना है, जिससे आवाज़ एकदम ठीक है। ठीक है, इनको दोनों को ऑन कर देना है। ठीक है दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें। अब देख सकते हैं दोस्तों, करने के बाद अब देख सकते हैं किस तरह आवाज़ देता है। चलिए दोस्तों अभी से करते हैं। हेलो हेलो चेक हेलो चेक हेलो, आप देख सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस तरह आप भी अपने कोई भी साउंड रिकॉर्ड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगता है लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिए। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों,
आप गूगल प्ले स्टोर से ईगो डाउनलोड कर सकते हैं। इनका नाम है ECHO, ठीक है। लिखेंगे तो आपको आ जाएगा। ऐप 1 कर देना। कैसे आपको यूज करने में आपको बता दिया हूँ, ठीक है दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। इसी तरह मैं इस चैनल पर टेक्निकल से रिलेटेड टिप्स इस चैनल पर मिलता रहता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, जय भारत। इसी तरह अपने मोबाइल ईगो को परफेक्ट बना सकते हैं साउंड को। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।